गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग फ्रॉम पुरी। आज है डे 2 और आज हम जा रहे हैं दो चीज़ें एक्सप्लोर करने। एक तो कोणार्क सूर्य मंदिर और दूसरा चंद्रभागा बीच। ये सूर्य मंदिर का पार्किंग गेट है। यहाँ से लगभग 1 किलोमीटर अंदर चल के जाना पड़ता है। ये आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का है। यहाँ पे एंट्री फी है 40 रुपीज़ पर हेड। बच्चों के लिए फ्री है। तो चलते हैं और ऐतिहासिक धरोहर को एक्सप्लोर करते हैं। हिस्टोरिकल जगह होने के रीज़न से हमने हमारे साथ गाइड भी रखे हैं, तो ये पूरा गाइडेड टूर रहेगा। तो हिस्ट्री जानने का मज़ा आएगा। चलते हैं। इसमें तीनों चीज चाहिए। पहले शेर, शेर का नीचे हाथी, हाथी के नीचे आदमी, आदमी सो गया। शेर का मतलब ताकत, ये दुर्गा का सवाल। हाथी का मतलब पैसा, मतलब लक्ष्मी। जब से दोनों चीज आदमी पास बराबर हो जाएगा, आदमी मानो अहंकार आ गया। अहंकार आना से आदमी नीचे चल गया। भगवान बोला पैसा आएगा, पावर आएगा, लेकिन अहंकार नहीं आएगा। कोई वो अहंकार आ जाता है, आदमी को पता। ये लगन का मतलब हिंदू मंदिर घोषणा के पहले अहंकार जो भी लेकर आया वहाँ छोड़ दी। बाकी मंदिर पर दिखाने का से पूजा पाठ होता है। इसीलिए चुनौती से हाथी आदमी। इंग्लिश में बात है स्ट्रेंथ एंड ऑयल किल्स द मैन। द लायंस गेट इन फ्रंट ऑफ द सन टेबल आज कोड़ा वो तो सही। मंदिर बना रहता नरसिंह देव 1250 बनने का स्टार्ट हुआ, 1262 खत्म हुआ। 1250 टू 1262 12 साल। 1200 लोग रोज का रोज काम करते। उस समय 40,000 स्वर्ण मुद्रा खर्च हुआ इसी मंदिर बनाने। 40,000 गोल्ड कॉइन एक्सपेंसिव कॉस्ट फ्रॉम दैट टाइम। मंदिर के अंदर 12 एकड़ जमीन, 12 एकर्स, 4 मंदिर। ये सबसे पहला भाग ये रंग महल, रंगशाला। इसमें 128 डांस का मुद्रा है, 128 मणिपुरी, कथकली, ओडिसी, भारतनाट्यम, छऊ, दांडी, कुचिपुड़ी, कथक, छऊ, बेहू, दांडी, ऐसा करके 128 डांस का पोज। कोणार्क होता है सूर्य का जन्म स्थान। जब सूर्य दर से उठता है सबसे पहला किरण इसी मंदिर का देखिए। अभी तक सूर्य मंदिर बनाया आर्किटेक्ट, ये पूरे कैलेंडर हिसाब से निर्माण किया गया, सन कैलेंडर। ये रंगमला पर देख पाएंगे 3 द्वार, दक्षिणायन, मध्याह्न, उत्तरायण। 3 द्वार मतलब प्रति 4-4 महीना सूर्य का डायरेक्शन बदलता है, ऋतु चेंज होता है। सर्दी 4 महीना सूर्य दक्षिण से ढल के रहता है, चढ़ा होकर। ये पहला किरण दक्षिणायन गेट दे के इसी मंदिर जाके गिरता है। सर्दी के बाद गर्मी आता है, कभी 14 जनवरी मकर संक्रांति, सूर्य से ढल के आस्ते आस्ते सीधा हो जाता है। 14 जनवरी पहला किरण पर्टिकुलर बीच में चलता है। तापर बारिश आता है, उत्तरायण, कभी जून 21 तो ऐसा था, फिर ऐसा ढल जाता है। पहला किरण उत्तरायण द्वार देके इस मंदिर के गिरता है। 1 द्वार 4 महीना, ठंडी 4, गर्मी 4, बारिश 4, 12 महीने 1 वर्ष होता है, समझ। पूरे वीडियो में आप देखिएगा, ये कलाकृति देख के आप दंग रह जाएंगे। ये मंदिर सूर्य का रथ का ऊपर सादे ये सन चैरियट सूर्य का रथ। सामने 7 घोड़ा सब तोड़ दिया, दाएं बाएं 4, बाएं बाएं 3 और 24 पहिया। ये 2 मतलब 7 घोड़ा का मतलब सूर्य 7 रंग इंद्रधनु। फिर 1 हफ्ता 7 दिन, 7 डेज 7 कलर, इसलिए सामने 7 घोड़ा। 24 पहिया का मतलब
24 घंटा 24 आवर्स तार बाद 24 पक्ष पकवाड़ा शुक्ल प्रतिष्ठा पक्ष 15 दिन 12 महीने 24 का 24 पहिया हर एक पैक के अंदर 8 स्पोक लगाया 8 स्पोक्स और 8 प्रहर होता है। ये खड़ा है प्रार्थना मंदिर ध्यान के लिए अभी ऊंचा 127 फीट 127। पीछे था गर्भगृह 227 फीट ऐसा डबल था मेन टोल तोड़ गया। कौन तोड़ा? पुर्तगाल लोग 1498 1498। तोड़ने का मतलब ये उम्र होगी 800 साल 1250 की उम्र 800 साल पहले सीमेंट नहीं था बिना मसला बिना सीमेंट पत्थर का अंदर लोखंड से जुड़ा है लोखंड मथक और मैग्नेट था 53 टन लोह चुंबक काम लोखंड को पकड़ के पूरे से पूरे ऊपर खींच के रखता। इतना पावरफुल लोह चुंबक ये दरिया से जहाज खींच लिया था। जब पुर्तगाल नेविगेशन कल आया पहले गोवा को पह गया कुछ ना कुछ नहीं किया। जब कोना किनारे आया इतना पावरफुल मैग्नेट एक तरह के जहाज खींच लिया इसलिए उन्होंने आके मैग्नेट तोड़ दिया। खंडेर मंदिर कोई पूजा नहीं हुआ जब से खंडेर तब से पूजा हुआ ताकि वहाँ का आइडल ब्रिटिश लोग को चोरी कर ले गया सूर्य का मूर्ति अभी लंदन म्यूजियम बाकी छोटा पीतल जगन्नाथपुरी पूजा होता है। अच्छा वहाँ पर पूजा पाठ कुछ नहीं। हमारे हिंदू लोग को बिना फायदा कोई भी कुछ नहीं करता। चलो 100-800 साल पहले क्या फायदा सूर्य पूजा राजा बड़ा मंदिर बनाया समुद्र किनारे। सूर्य पूजा 2 चीज सबसे चर्म रोग कोई ना कोई चमड़ी बीमारी आता है ये मंदिर पर दिखने करना से अपना मन ठीक हो जाता है। सबसे पहला मेडिसिन सूर्य का पहला किरण जन्म स्थान सूर्य उठता है किरण इसमें आता है विटामिन डी। और के मेडिसिन समुद्र का हवा ये प्रदिखने के बाद रात को चिपचिप आता है सूर्य डूबता है पूरा सल्टिया जाता है। थर्ड मेडिसिन ज़्यादातर नीम का झाड़ नीम का लकड़ी का जगन्नाथ आइडल बनता है नीम अपना अपना हो जाता है। नीम का झाड़ पहला किरण समुद्र का हवा। और एक बात है ये मंदिर पूरे कामसूत्र अराउंड द वॉल 64 पोज। अच्छा ये जो 3 कैंट्स जुगे जुगे 3 भाग मनोगामी पॉलीगामी पॉलीएंट्री। मनोगामी 1 मैन 1 वाइफ फॉर एग्जाम्पल रामायण सीता सत्यदेव। तार बदले डेवलप पॉलीगामी 1 मैन सोमनी लॉर्ड कृष्ण महाभारत। तार बदले पॉलीएंट्री 1 वोमन सोमन पर्सन महाभारत पांडवली पंचायत। ये पॉलीगामी पॉलीएंट्री ये 4 अंक लगाएगा प्लेटफॉर्म पर। मनोगामी एक पुरुष एक औरत जो पहिया अंदर 8 स्पोक इसके अंदर से मनोगामी लगा के रखा। लगल का मतलब कलिंग युद्ध। अब हिस्ट्री पढ़ लेंगे पढ़ा रहे कलिंग वार यस अशोका अंग बंग कलिंग अंग बिहार बंग बंगला कलिंग उड़ीसा 3 स्टेट एक समाटो अशोका कलिंग लड़ाई किया लाख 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 करके मार दिया युद्ध में। नीचे दया नदी पूरा ब्लड रिवर चंडाशोक था ब्लड देखकर आता धर्माशोक ये धौलागिरी बुद्धिस्ट बन गया बौद्ध धर्म प्रसार किया। बौद्ध धर्म मतलब सन्यास को भी शादी नहीं करता है। अब बिना शादी सृष्टि कैसे बढ़ता है? हिंदू धर्म डूब जाता है। इसलिए हिंदू धर्म को जागृत के लिए ये मंदिर काम करा करके बनाया। गर्व नहीं होता जिसकी शादी हुआ 15 साल बाद 10 साल वेट करते बच्चा नहीं हुआ जिसको नहीं हुआ ये मंदिर पर दिखन करके छोड़ देता है। फिर अगली बार आओगे बचपन गद्दी कबले का ओके द सन टेम्पल ग्रोथ पॉपुलेशन टेम्पल आउट इंडिया ये चाइल्ड इंडिया ओके हिंदू धर्म रक्षा के लिए ये मंदिर काम करा करके बनाया। हिंदू धर्म मतलब शादी करो बच्चों फैमिली। ये भैया के अंदर सूर्या घड़ी है सामने आ जाओ घड़ी दिखाऊंगे। उम्र हो गया 800 साल 1250 800 साल पहले हाथ घड़ी नहीं था दैट टाइम नो पर्टिकुलर हैंड वॉच। ये पैर के अंदर सूर्या घड़ी अभी कितना टाइम बिना घड़ी सूर्या धूप से टाइम पकड़ा। पहले घंटे का 8 स्ट्रोक पड़ा 1 2 3 4 5 6 गिरा 7 8 प्रहार एक प्रहार 3 आवर्स। ये मोटा स्पोक का अंदर डिस्टेंस 3 आवर्स 2 स्पोक के बीच में। जब पतला लगा राउंड डाउन डिवाइड 1/2 आवर 1.5 घंटा 8 स्पोक्स 8 × 3 24 मिनट। 2 स्पोक के बीच में 60 बॉल तो छोटा सा बॉल दिख रहा है 2 स्पोक के बीच में 60 अच्छा एक बॉल 3 मिनट 16 × 3 180 3 घंटा पर हो गया। सूर्य प्रकाश होता है किरण आके 4 किलोमीटर दिखता है साइड
अपोजिट शैडो चलता है 2 प्लेयर तो शैडो वहाँ गिरेगा समझा शैडो गिरने से बनी 16 क्लास तार बाद 3 घंटा 9 तार बाद 12 तार बाद 3 तार बाद इवनिंग ये सिस्टमेटिक एंटी क्लॉक अच्छा ये एंटी क्लॉक में है। एंटी क्लॉक ऐसे ऊपर जाता है शैडो नीचे घूमता है अभी टाइम मैं हाथ में हाथ देगा मेरे हाथ को शैडो देता है हाँ बॉल काउंटिंग किया कितना बॉल 1 2 3 हाथ का बॉल 6 9 12 का बाद कितना बॉल 1 2 3 4 भाई 4 बॉल अभी 4 बॉल टच करके 5 बॉल चलता है 5 नहीं होगा अभी 12:12 ये 12:13 ऐसा होता है 15 नहीं होगा हाँ देख लिया हाँ हाँ 1 2 3 4 बार हो के यानी आपका जो शैडो होगा उस तरह से आता हाँ है। ये बॉल कब शैडो दिखता है बॉल का नाम जीवन चक्र इसमें पहला औरत तो क्या काम करते थे और तो लोग का रूटीन ये डाइन बाजू 4 दिन के लिए 4 रहा बाई से 4 रात 4 रहा दिनचर्या रात 4 और तो पहले एक औरत सुबह उठ के आंगन आई बैठ डाइन ऊपर देख लिया हाथ ऊपर करके ऐसा आंगन आई आलस 4 बजे 3 घंटा 9 बजना है तो औरत लोग खड़ा है पीछे कपड़ा पड़े नहान करके श्रृंगार और तो नहान का तो 2-3 साथ और तो स्नान करता है तीसरा घोड़ा से एक्सरसाइज रानी लोग एक्सरसाइज में काम होगा रॉयल फैमिली चौथा फिर हाथ आईना पकड़े श्रृंगार शाम को ये दिन के लिए 4 हो गया रात के लिए 16 हो गया पति पत्नी सबसे औरत लोग को ज्यादा फैशन ये औरत लोग का हाई हील सैंडल लग ले पिन रहे प्यार में हाई हील सैंडल फिर कितना बारीक ऑर्नामेंट देखो ऑर्नामेंट कलाई मंगलसूत्र नोज पिन ईयर पिन कॉटन मिडी ध्यानिटी कब से चालू रहा है कमर बन हम लोग कुछ कॉपी करके कुछ सबसे ज्यादा डेवलप और तो आधा खिड़की खोल के इंतजार है पति को ये पति के लिए वेट करें खिड़की के ऊपर आप वेट करते हैं मतलब पति लोग घर आने का बाद और तो खाना पीना करता है और कोई बिना हस्बैंड आगे खा लेता है पति का उम्र कम होता है इसलिए हिंदू औरत पहले पति खिलाओ बाद में खाओ सही बात है कोई भी आगे खा लिया पति का उम्र 1 दिन कम होगा 1 मील से 1 दिन कम होगा कौन सा तंत्र? राजतंत्र राजा के टाइम गणतंत्र हमारा जनमत गणतंत्र राष्ट्र में कोई भूल काम कर रहा है पुलिस राजतंत्र में भूल काम कर रहा है ये बाल काट के गाल चून कर लगता है ये कौन देख लिया श्रवण कुमार अपना नाम आपको काउंट के ले जा रहे हैं श्रवण जी इतना ऐसी भव्य ऐतिहासिक धरोहरों को देख के हमें गर्व भी होता है और दुख भी होता है कि बाहरी ताकतों ने आके हमारे देश में ऐसी भव्य इमारतों को कितना नुकसान पहुंचाया है। इस ऐतिहासिक धरोहरों को बचाना और उसका संरक्षण करना ये हमारी जिम्मेदारी है। अपने भव्य इतिहास को बताना समझाना अपने आगे वाली पीढ़ी को बताना ये हमारी जिम्मेदारी है, क्योंकि आज़ादी के इतने साल बाद भी आज हिंदू राजाओं की सिद्धियों को और ऐसे ऐतिहासिक इमारतों को आज भी बच्चों को बताया नहीं जाता, न समझाया जाता है। ये एक बहुत दुखद बात है। इसलिए ये हमारी जिम्मेदारी बनती है कि हम अपने बच्चों को, अपनी अगली पीढ़ी को अपने हिंदुस्तान के भव्य इतिहास से अवगत कराएं। घोड़े 24 पहिया ये 12 एकड़ प्रतिकन हो गया। जो भी हिंदू मंदिर आएगा 5 मिनट 2 मिनट बैठता है
ये बौर का नीचे, ये बौर का पेड़ है, 2 मिनट बैठ। हमें गर्व है उस महान राजाओं पे, हमें गर्व है उस महान ऐतिहासिक स्मारकों पे, गर्व है उस शिल्पकारों पे और उस आर्किटेक्चरों पे। जब विज्ञान नहीं था, जब आज जैसी सुविधाएं नहीं थी, तब के समय में उन्होंने ऐसे अद्भुत स्मारक बनाए जिसकी रोचकता को आज भी विज्ञान सुलझाने में काफी बार नाकाम रहता है। ये यहाँ पे पत्थर पे बनाया हुआ टूरिस्ट गाइड मैप है और सूर्य मंदिर के बारे में जानकारी लिखी है। अगर आप पढ़ना चाहें तो ये वीडियो पोस्ट करके आप पढ़ सकते हैं। सूर्य मंदिर की अद्भुतता को निहारने के बाद हम पहुंचे हैं चंद्रभागा बीच। ये कोणार्क से वापस पूरी आते टाइम रास्ते में ही आता है। साफ बीच है, पानी भी साफ है और इट्स अ वाइट सैंड बीच। यहाँ पे आप डर्ट बाइक राइड के मज़े भी ले सकते हैं। यहाँ पे आप बोट राइड भी कर सकते हैं। हॉर्स राइडिंग के मज़े भी ले सकते हैं। एक आध घंटे चंद्रभागा बीच पे रहने के बाद, नारियल पानी के मज़े लेने के बाद हम वापस पुरी जाने के लिए निकल चुके थे। आज हमने 2 चीज़ें एक्सप्लोर करी, एक ऐतिहासिक और एक कुदरती। दोनों में अद्भुत ही आनंद आया, बहुत मज़ा आया। आई होप आपको भी मज़ा आया होगा। इस वीडियो को हम यहीं समाप्त करते हैं। अगले एपिसोड में हम जाएंगे वर्ल्ड्स लार्जेस्ट वाटर लगून चिल्का लेक। तो आप भी हमारे साथ बने रहिए। अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो
तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, कमेंट करके बताएं क्या अच्छा लगा क्या बुरा लगा। मिलते हैं ऐसे ही किसी बढ़िया से दूसरे वीडियो में। टिल देन हैव अ नाइस डे, बाय। और हाँ, इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। धन्यवाद।